तुम दोनों उतरो मेरी जगह से। क्या कर रहे हो मेरी जगह पे? भैया देखो मेरी जगह में कब्जा हो गया है। ओए, तुम दोनों को मैं छोड़ूंगा नहीं, जल्दी उतरो। भैया उनको समझा दो, कहीं मैं अपनी पे आ गया ना हाथापाई हो जाएगी। एक तो फैमिली वाला माहौल है, मैं करना नहीं चाहता हाथापाई। लो भाई, मैं आ गया हाथापाई पे। ये ले, ये ले, ये ले भाई, ये ले। मैं तो बोल ही रहा था हो जाएगा हाथापाई। अब भुगतो तुम ही लोग, तुम लोग की ही गलती थी।